आज मैं तुम्हें एक नहीं, दो नहीं बल्कि 10 ऐसे साउंड इफेक्ट देने वाला हूँ जिसे मैं खुद पर्सनली यूज करता हूँ और बहुत बड़े बड़े क्रिएटर भी अपनी वीडियो में इस साउंड इफेक्ट को यूज करते हैं और तुम भी किसी वीडियो में इन साउंड इफेक्ट को यूज कर सकते हो बिना किसी कॉपीराइट क्लेम के। यह वीडियो इस चैनल की मोस्ट डिमांडिंग टॉपिक है, तो इसी बात पर इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले। लो एंजॉय करो।